दोस्तों ये मेरे हाथ में बेटनीसॉल ओरल ड्रॉप है। ये 15 ml की पैकिंग में आती है। ये छोटे बच्चे जो हैं 1 महीने से लेकर 1 साल तक के बच्चों को सर्दी खांसी जुकाम बुखार में दी जाने वाली दवा है। इसमें बीटा मीथासोन सोडियम फॉस्फेट नाम की दवा होती है। इसके अंदर एक ड्रॉपर और एक शीशी में दवा निकलती है। इसमें तो ये दवा है बेटनीसॉल और ये ड्रॉपर से दी जाती है। ड्रॉपर से डॉक्टर बताएगा कि कितनी डोज देनी है, उतनी डोज के हिसाब से दी जाती है। ये सर्दी खांसी जुकाम बुखार में काम आने वाली दवा है।